आदरणीय श्री गिरिनाथ सिंह जी का बोर कराया था। हमारे चाचा लगते हैं और हम क्षत्रिय हैं जरूर, लेकिन गरीब परिवार से आते हैं। गरीबी को देखते हुए चाचा ध्यान आप मेरे ऊपर देते तो हम धन्य हो जाते। और हम सम्मानित लोग के बोर कराते हैं। आप विधानसभा के चहेता नेता हैं, आपका मैं 8 बोर करवाया हूं। और यहाँ तक कि खरठिया में जाकर उस धूप में चेक किया था जहाँ पर आपका चूना पत्थर मिल था। देखिए हरिहरपुर बस ओनर सुरेंद्र भैया एक आवाज़ दिए, गाड़ी खड़ा करवा दिए। आज मैं बोर करा रहा हूँ सामने खड़ा होकर। लेकिन मैं सम्मानित पूर्व मंत्री बिहार आदरणीय श्री गिरिनाथ चाचा से कहूँगा, मैं आपके लिए एक हनुमान था जरूर। आप हमको बड़ी डाल्टनगंज से उठाए थे बोर चेक करने के लिए। मैं आपके लग्जरी गाड़ी में बैठ कर गया था, लेकिन ध्यान नहीं दिए। खैर उससे हमको दिक्कत नहीं है। आपका चरण जब भी मैं देखूँगा तो प्रणाम करने का अधिकार मेरा है। देखिए 10-9 इंची का बोर हो रहा, 7 का केसी का पूरा फुल मुँह पानी। सुरेंद्र भी हरिहरपुर बस ओनर का। मैं सम्मानित आदरणीय गिरिनाथ चाचा से एक बार पुनः मैं कहूँगा कि आप जितना हमको मानते थे, धरती पर जो भी बलिष्ठ आदमी नीरज सिंह को मानते हैं और नीरज सिंह चहेता मानकर वफादार के रूप में सेवा करते हैं, लेकिन चहेता लोग हमको भूल जाते हैं। इसलिए मैं गुहार लगाऊंगा कि क्षत्रिय कुल का एक गरीब परिवार आपसे अनुमोदन के साथ कह रहा है कि ध्यानपूर्वक हमको एक अपने दिल में बैठाकर मेरा सहयोग किया जाए। मैं और कुछ नहीं कहूँगा, इतना ही कहकर मैं आपको चरण स्पर्श करता हूँ। प्रणाम, नमस्कार, सलाम। ये देखिए हमारे आम ग्राम जनता यहाँ पर खड़े हैं। नीरज सिंह का क्या वर्चस्व है क्षेत्र में, बताइए अमीन साहब। बोलिए कामेश्वर जी, आप नहीं बोल सकते हैं क्या? आप बोलिए ना जी। आप क्या बोले, उनसे पूछे। हाँ, नीरज सिंह का क्या आदेश रहता है? बहुत अच्छा है। जहाँ जहाँ बोर होता है वहाँ पानी अच्छा आता है। आपके ससुराल में भी हुआ है? हाँ, क्या लोग बोल रहे थे ससुराल वाले? बोले रहे थे कि बहुत अच्छा है। कहाँ के हैं? हमारे गाँव से। हमारा व्यवहार के बारे में, विचार के बारे में बहुत अच्छा से बता। हम ग्रामीण जनता हम पर खुश हैं। अगर मैं कोई चुनाव लेकर आऊँगा तो हरिहरपुर के पछड़ जाएंगे लोग कि नहीं? पछड़ जाएंगे ना। लेकिन मैं चुनाव में आना नहीं चाहता हूँ, इसलिए कि हम सभी के साथ हैं। चाहे विधानसभा का चुनाव हो या पंचायत चुनाव हो, जिसको मुझे जवाब देना होता है जनता के बीच में माला पहनते हुए उसको जवाब देने का काम करता हूँ। इसको मैं चाह गया उसको जवाब देता हूँ। और धन्यवाद आप सभी को मेरे तरफ से हार्दिक स्वागत।